दोस्तों इस बंदे के घर में इसकी माँ बीमार पड़ जाती है। तभी इस बंदे के पास इलाज के लिए पैसे नहीं होते हैं, तो यह भटकता हुआ एक रेस्टोरेंट में पहुंच जाता है और यह लड़का वहाँ पर मालिक को सारी बात बता देता है। तो मालिक को तरस आ जाता है। तभी यह लड़का मालिक को अपने टैलेंट के बारे में बताता है और अपना काम करने लगता है। तभी यह बंदा कुछ ऐसा गजब का बना देता है जिसे देखकर अब वाकई में हैरान रह जाए। पहले तो यह बंदा एक बाइक के इंजन को बनाता है। उस इंजन को बनाने के बाद में बाइक के ढांचे के साथ में सेट कर देता है। अब कुछ इस तरह से इसके पहिए को बनाता है और पहियों पर कुछ इस तरह से तीलियों को भी बना देता है। पहिया तो वाकई में देखने में कितना शानदार लग रहा है। पहिए के साथ में एक डिस्क ब्रेक भी लगा देता है और उसके साथ में सॉकर भी बना के लगाता है। आखिर में जो बाइक का मॉडल बना आप देखकर वाकई में हैरान रह जाएंगे। ऐसे ही माँ से प्यार करने वाले लोगों के लिए एक लाइक तो बनता है।